झारखंड में मौसम का मिजाज फिर बदलने वाला है। मौसम विभाग ने राज्य के कई हिस्सों में तेज हवाओं और बारिश की संभावनाएं जताई है और साथ ही 9 अप्रैल तक के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। इस दौरान तेज गरज और बिजली गिरने की घटनाएं भी हो सकती हैं, जिससे जनजीवन प्रभावित हो सकता है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के अनुसार 10 अप्रैल से मौसम साफ होने की संभावनाएं हैं। साथ ही आपको बता दें कि 9 अप्रैल को आंधी या बारिश की संभावनाएं भी जताई गई हैं, जिससे तापमान में गिरावट हो सकती है। लोगों को सलाह दी गई है कि वे खुले स्थानों में बिजली के खंभों और तारों से दूर रहें और सुरक्षित स्थानों पर रहें। सतर्कता बरतने की अपील भी की गई है।